CG125 2022 मॉडल मेरे पास से तैयार होके गई थी, बहुत प्यारी चल रही थी। ताज साहब को मैंने बना के दी थी और इनका आपने जो है वो रिव्यू भी देखा था, लेकिन इसके बाद इन्होंने कहीं और से छिड़वा दी। उसके बाद हशर देखें इसका क्या हो गया है। शदीद मिसिंग कर रही है, शदीद। तो अभी मैं जो है इसको दोबारा से चेक करूँगा कि क्या क्या मसला है, फिर मैं आपको बताऊँगा कि इसमें क्या क्या करना है और इंशाल्लाह फिर ये ओके करके देंगे इनको दोबारा। लेकिन अभी जो है मिसिंग आप लोगों के सामने है कि कितनी शदीद मिसिंग कर रही है ये। तो अभी मैंने जो है इसका कार्बोरेटर वगैरह खोल लिया है। यूरो देखें इसका चौक हो गया है ना, आप लोगों के सामने नज़र आ रहा होगा कि ये चौक हो गया है। एयर फिल्टर में इसके ज़र्रे बनना शुरू हो गए हैं, हाथों में ज़र्रे आ रहे हैं इसके बहुत ज़्यादा। और मोस्ट प्रोबेबल जो ये फायर मार रही है इसका CDI यूनिट जो है वो शॉर्ट हो गया होगा, क्योंकि प्लग जो है इसका सही नहीं बता रहा। तो अब जो है हम जो है इसको डिटेल कर रहे हैं और इसके बाद सॉर्ट आउट करेंगे, इसके टैपेट वगैरह सेट करेंगे इंशाल्लाह। और ये बाइक दोबारा से पिकअप भी अच्छा देगी और माइलेज भी बहुत अच्छा देगी इंशाल्लाह। बाइक की ट्यूनिंग मुकम्मल हो चुकी है, तो अब मैं आपको स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाता हूँ। तो अब जो है इसमें कोई मिसिंग नहीं है, आप लोगों ने सुन लिया होगा, इंजन भी बिल्कुल साउंडलेस हो चुका है। तो अब हम पूछेंगे भाई ताज साहब से कि हाँ भाई कैसी चल रही है अब बाइक? बाइक बिल्कुल बेहतरीन, बिल्कुल ऐसा लगा बिल्कुल नई बाइक चला रहा हूँ। पहले बनवाई थी ना, बिल्कुल बेहतरीन। गलती क्या हुई थी भाई आपसे? गलती ये हो गई थी कि मैंने ना ट्यूनिंग किसी और से करवा ली थी, उसमें पता नहीं मिसिंग करना स्टार्ट कर दिया बाइक, तो मसला स्टार्ट हो गए। फिर आपके पास आना पड़ा, फिर आपने करी थी। तो अब कैसी चल रही है? बिल्कुल बेहतरीन, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसा लगा नई बाइक चला रहा हूँ। तो चैनल के हवाले से क्या कहेंगे? मैं कहूँगा कि आप इसको अपना लाइक और सब्सक्राइब करें और आप इनके पास आएँ, बाइकें बनवाएँ, अच्छी बनाते हैं, बिल्कुल ऐसा लगता है नई बाइक होगी। चलें जनाब, ठीक।